दोस्तों मैं आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि जो मतलब छोटे यूट्यूबर होते हैं, छोटे मोटे यूट्यूबर, छोटे समझ लो, मैं भी छोटा ही हूँ, बहुत छोटा हूँ। तो मैंने ना मतलब जो मेरा सेटअप है, जो जिससे वीडियो एडिटिंग सारा कुछ कर लेता हूँ, गेमिंग भी करता हूँ कभी कभी, वो मैंने पीसी बिल्ड किया है। वो भी पता है आपको, कोई यकीन नहीं होगा, मैंने एब्सोल्युटली फ्री किया, मैंने कोई पैसा खर्च नहीं किया सच्ची में। मैंने बिल्कुल, मेरा 0 रुपया खत्म है, मैंने पीसी बिल्ड किया, मेरे आपके सामने रखा है ये मैंने काफ़ी टाइम हो गया इसको, 6 मंथ हो गया यूज़ कर रहा हूँ, काफ़ी अच्छा चल रहा है। मैं वीडियो भी इसी कंप्यूटर से यूज़ करता हूँ, सारा कुछ सही चला रहा हूँ इसी से मैं। तो बताऊँगा इसे मैंने कैसे लिया, कहाँ से लिया, कैसे क्या मैंने किया, इसको फ्री में लिया, तो बताऊँगा आपको इस वीडियो आगे वीडियो चल देखते हैं फिर जब तक। और मैंने इसे कैसे बिल्ड किया, मैंने कहाँ से इसके पार्ट लिए, कबाड़ी वाड़ी से पता नहीं, आपको नहीं पता कैसे लिया मैंने। चलो फिर भी काम चलाऊ है यार, चलो देखते जाता हूँ आपको मैं। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ये रहा मेरा कीबोर्ड, जो मैंने यही कुछ कबाड़ी वाले से लिया था, और हाँ कबाड़ी वाले से लिया था। और ये मॉनिटर है मेरा, ये मैक्सिमम मैंने ये घर पे पड़ा था, वही पुराना दुराना है, वही है। और ये सिंपल सा माउस है जो मैंने लिया था, कुछ 100 रुपये तक का है बस, और क्या। और ये मेरा CPU है जो मैंने बिल्कुल फ्री लिया था। दिखाता हूँ कैसे, इसको मैं खोल के दिखाता हूँ, इसके अंदर मैंने क्या क्या पार्ट्स लगाए थे अलग से अपनी तरफ से। इसे मैंने पहले से खोल के रखा था, आप लोगों को दिखा सकूँ इसीलिए। कुछ ऐसा दिखता है, इसको लिटा लेता हूँ, नीचे कर देता हूँ मैं, कुछ ऐसे दिख रहा है अंदर सारा कुछ दिख रहा है ना, तो देख लो। ये रहा इसका, यही कुछ मैंने अलग से कबाड़ी से लिया था ये एक तो। और इसी ये रैम है, रैम मेरे घर पे ही पड़ी थी, मेरे पास एक और CPU कंप्यूटर है ना, उसमें से रैम इसमें लगा दी। एक और DDR2 रैम लगती है इसमें, ये मेरी हार्ड डिस्क थी, इसी में लगी हुई थी पहले से ही। और ये कुछ है इसमें, ग्राफिक कार्ड तो लगा नहीं, मैं ग्राफिक कार्ड लगा लूँगा इसमें, वैसे काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस है। ये मैंने अलग से लगाई थी हार्ड डिस्क की, दिख रही है ना आपको ये, मतलब मेरे पास इसकी 18 GB की हार्ड डिस्क है, इसलिए मुझे और एक्स्ट्रा चाहिए थी, तो मैंने ये लगा ली थी। ये 160 GB की हार्ड डिस्क है, मैंने इसे एक्स्ट्रा करके लगा लिया था कि काम आएगी, काम भी आती है इसमें। देखिए कुछ ज़्यादा मतलब ठीक ठाक है, काफ़ी मर्क्यूरी का कीबोर्ड है, और इसमें ज़्यादा कुछ खास तो है नहीं। पावर सप्लाई ये मुझे फ्री में मिल गया, वैसे ये कहीं पड़ा हुआ या फेंका हुआ मिला था, कबाड़ी वाले के साथ मिल गया था मुझे आराम से, तो इसे भी ज़्यादा कुछ खर्चा नहीं लगा। और ये मदरबोर्ड काफ़ी, यही कुछ अमेज़ॉन पे मिल जाता है, अमेज़ॉन में मिल जाता है मैक्सिमम, यही कुछ 2-3 हज़ार का मिल जाता है, बट सस्ता मिल जाता है, ठीक ठाक है वैसे। और ये है काफ़ी ठीक ठाक है वैसे। मैं इसमें ये 2 GB की रैम लगी, 4 GB रैम है ये, और ज़्यादा कुछ खास इसके अंदर है नहीं, बट मैंने इसको थोड़ा अपग्रेड कर लिया था। और प्रोसेसर लगा है डुअल कोर, ये मैंने यही कुछ, आपको अगर ये बाय करना है, आपको अगर अलग अलग से पार्ट्स चाहिए, तो अमेज़ॉन पे मैं सभी की लिंक दे दूंगा आपको, मैं हार्ड डिस्क की लिंक दे दूंगा, तो सस्ते सबसे सस्ते होंगे, जिससे आप अच्छी तरह गेमिंग भी कर जाए। काफ़ी कुछ मतलब हाई गेमिंग की बात नहीं कर रहा, मुझे लो PC होती है ना, उसके लिए आपको ग्राफिक कार्ड चाहिए, तो सारा कुछ आपको आता ही होगा, इसे कैसे मतलब कैसे लगाना है, इसमें सारा मतलब बिल्ड तो आप कर ही लेंगे बहुत आसानी से, कौन सा मुश्किल तो है नहीं, बहुत आसानी से हो जाता है बिल्ड, तो आराम से हो जाएगा। तो इसमें मतलब क्या आपका खर्चा कितना आएगा बता देता हूँ आपको। अगर आपको कोई बजट लेना है, तो मुझे मिल गया था, मेरी किस्मत है, ठीक है। तो बजट लगता है, जैसे हार्ड डिस्क है, ठीक है, ये मैक्सिमम आपको 80 GB या मिल जाएगी, सस्ती खासी मिल जाएगी, कहीं देख लीजिएगा पड़ी हुई। और ये डुअल कोर का प्रोसेसर है, अगर आपको सेकंड हैंड यूज़ चाहिए तो आपको 200-300 रुपये का डुअल कोर मिल जाता है प्रोसेसर, काफ़ी आराम से मिल जाएगा। और मदरबोर्ड भी 1000 या 2000 के आ जाते हैं आराम से, करीबी से अच्छे खास आ जाते हैं। अगर आपको और चीज़ें पावर सप्लाई कुछ 400 तक आ जाता है, अगर आप घर पे पड़ा है पुराना दुराना का, कबाड़ी सब ले लीजिए, उसके लिए ठीक रहेगा, बट ज़्यादा कुछ ज़्यादा खर्चा मत कीजिए आप। और हाँ, इसमें ग्राफिक अलग, तो ग्राफिक कोड बाय कर लूँगा, बट मेरे को ग्राफिक की जरूरत वैसे बहुत है, बट ज़्यादा ठीक ठाक चल जाता है। मैं इसे काफ़ी चीज़ें कर लेता हूँ, काफ़ी गेमिंग वगैरह खेलता रहता हूँ, और भी कई चीज़ें कर लेता हूँ इसमें बस। और क्या, इसको आप बूट करके दिखाता हूँ इसे चलता कैसे है। इसे मैंने विंडोज़ 10 की थी, विंडोज़ 10 चल ठीक ठाक रही थी, बट मुझे पसंद है, तो मैंने विंडोज़ 8 कर लिया था। विंडोज़ में बिल्कुल झकास चल रही है, 4 की वीडियो, काफ़ी सारी गेम भी खेलता, दिखाता हूँ आपको कैसे करता हूँ मैं। चलो दिखा देता हूँ, पहले इसको बूट करके दिखा देता हूँ मैं आपको। सबसे पहले इसे मैं बूट करके दिखाता हूँ, ये बूट कैसे। सबसे पहले इसे बूट करते हैं हम। तो सबसे पहले इसमें हम कुछ गेमों का ट्राई करते हैं जो मतलब। और हाँ दोस्तों, इस वीडियो क्वालिटी के लिए सॉरी, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि दूसरों की तरह फेक आपको वीडियो गेम प्ले दिखाऊं। मैं इसी PC में आपको गेम प्ले दिखाऊंगा, वो भी रियल के, आप खुद देख लीजिए। मैं मतलब काफ़ी अच्छी तरह वर्क करेंगे, तो सबसे पहले हम करते हैं, दूसरों की तरह फेक वीडियो नहीं बनाता मैं। तो सबसे पहले कुछ गेम्स का ट्राई करते हैं। तो सबसे पहले सन रियाज का ये देखते हैं कैसे चलती है ये, और भी कई गेम है उनको हम देखते हैं चला।
तो इसमें भी ये गेम काफ़ी अच्छे से चल रही है, वर्क तो काफ़ी अच्छे से कर रही है। कुछ बाहर निकल के देखते हैं कि एडमिन्स में कैसे ये वर्क करता है। बाहर निकल के देखते हैं, थोड़ा मैप नहीं रिसीव भी कर देते हैं। ओके, मतलब अल्ट्रा मैं मतलब फुल एचडी पे खेल रहा हूँ ये। बाहर जाके देखते हैं क्या मतलब लैग करती है या नहीं करती। नहीं, बिल्कुल लैग नहीं कर रही है, बिल्कुल ठीक ठाक चल रही है अच्छे से। गुड लुकिंग, हाँ ठीक है, बिल्कुल वर्क अच्छे से है। ओके दोस्तों, पीसी बिल्ड आपको करना है तो कर सकते हैं। ये यहाँ से नीचे गिर गया, मुझे साइकिल चलानी आती तो है नहीं, तो इस साइड में चलते हैं। इसे थोड़ा मार के देखते हैं कहाँ गया वो। यहाँ पे शायद था, हाँ यहाँ पे है। इसे मारते थोड़ा, बस कोई नहीं। अब नेक्स्ट गेम का देखते हैं गेम प्ले, चलो।
till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। दोस्तों वीडियो क्वालिटी के लिए वेरी वेरी सॉरी, क्योंकि आपको पता है कि मैंने वीडियो क्वालिटी ऐसी क्यों की, मतलब दूसरों की तरफ वीडियो नहीं दिखाना चाहता कि वीडियो और किसी की होती है, वीडियो और किसी गेम प्ले दिखा देते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलूंगा अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय एंड टाटा।